क्या आप जानते हैं एक ऐसे पक्षी के बारे में जो कि आग लगा के करता है अपना शिकार? अपने खाने के लिए ढूंढता है आग लगाना। जी हाँ, हम बात करने वाले हैं फायरवॉक्स पक्षी के बारे में, जो कि जंगल में कहीं भी उसको आग लगा दी जाती है तो वहाँ पर सूखी लकड़ी डालने लगता है और पूरे जंगल में थोड़ी थोड़ी जगह पर आग लगाना शुरू करता है, जिससे कि छोटे छोटे पक्षी और जीव जंतु होते हैं वो अपने बिलों से बाहर निकल जाते हैं आग देखकर घबरा कर, और ये उन्हें फिर खा जाता है। जी हाँ, उनको अपने शिकार में डालता है और उनको खाने लगता है। वीडियो आपको कैसी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं तब तक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। थैंक यू सो मच।